आज सुबह घर का सारा काम करने के बाद मैं चली गई नहाने। फिर नहा के जब वापस आई आके मैंने एक लोबान जलाया। कहते हैं घर में लोबान जलाने से पॉजिटिविटी आता है। फिर मैंने हस्बैंड का टिफिन तैयार किया और वो चले गए काम पे, और एक ही साथ छत पे जाके मैंने कपड़ा भी सुखा दिया। कल से सोच रही थी कि तेल लगा लो बालों में, तो इसीलिए अच्छे से मैंने तेल लगा के मालिश भी कर लिया और थोड़ी टाइम बाद मैंने लंच भी कर लिया। हर रोज शाम को ऊपर छत में मैं चावल दे के आती हूँ। जब चिड़िया खाते हैं तो मुझे देखे बहुत अच्छा लगता है। फिर मैं थोड़ा सो गई। सो के उठने के बाद इतना ज्यादा भूख लग रहा था तो शॉर्टकट मैगी बना लिया। प्याज टमाटर मिर्ची मैगी सब मिक्स करके एक साथ डाल दिया, बस हो गया मैगी तैयार। और ये रेसिपी बहुत ही ज्यादा इजी है बट बहुत ही ज्यादा टेस्टी। खा के फिर बर्तन मांज लिया। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज डू लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब।